जी, हमारा पहला ब्लॉग पर हम जला रहे थे न, कचरा जला रहे थे जो खराब हो चुका है। और उधर हमारी ये खेत है हमारा, और वो हमारा ट्रैक्टर है, और हमारा भैंसों की रहने की जगह। और मौसम वो आज बहुत ठीक लग रहा है। और अभी मैं अपना प्रोफेशनल बैट दिखाता हूँ। बहुत महंगा है ये गाइस। और हमारे हायाबुसा, इसमें तेरा घर चला जाएगा।